أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تقاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Respected viewers and listeners, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj ka jo lecture hai wo basically shirk ke upar hai ki shirk Allah ki nazar mein kitna badtareen gunah hai, sabse badtareen gunah. Allah pak do ayat surat An-Nisa mein farmate hain ki jo shirk ki halat mein mar gaya uski rooh khinch gayi wo jannat nahi jayega kabhi bhi. Ye Allah ka wa'dul haq hai. سورہ نساء کی آیت نمبر 48 پڑھ لیں، سورہ نساء کی آیت نمبر 116 پڑھ لیں، اور ابھی جو میں نے آپ کو تین آیات پڑھی تھی یہ سورہ مریم کی ہے، چپٹر 19 ورس 88 سے آنورڈز. دیکھیں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہ ہر گناہ معاف کر دیں گے قیامت کے دن سوائے شرک کے، جو مرضی آپ کے نیک اعمال ہوں. یہ بھی ایک مبالغہ ہے لوگوں میں اور اکثر مسلمانوں میں بھی ہے کہ جو نیک لوگ ہیں وہ جہنم میں کیوں جائیں گے. یہ ایک غلط انڈرسٹینڈنگ ہے لوگوں کی کہ جو نیک انسان ہے اس کو دنیا میں ہی اللہ اجر دیں گے. آخرت کا جو دار و مدار ہے وہ ہے ایمان پر، حق پر. اب آپ کوئی ایک شخص لے لیں، بہت سینٹ تھا، بہت صوفی تھا، بڑا فلانتھروپسٹ تھا، بہت کیئر ہیومن ہیومینٹی کا ہیومینیٹیرینس کام کرتا رہا، لیکن اگر وہ مر گیا کفر شرک کی حالت میں تو وہ معاف نہیں کیا جائے گا. سورہ محمد کی پہلی آیت ہے، چیپٹر 47 ورس نمبر 1، الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ عدل اعمالہم. جس شخص نے کفر کیا یا شرک کیا اس کے تمام اعمال اللہ پاک اس کے منہ پہ مار دیں گے قیامت کے روز، میننگ اس کو اس میں سے کچھ نہیں ملنے والا اگر کوئی شخص مر گیا. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ ادل اعمالہم، اس کے اعمال ضائع، بیکار ہو گئے، ویسٹ. اور اگر آپ بائبل کا بھی فلسفہ پڑھیں ادھر بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ جو ڈیڈز ہیں وداؤٹ بلیف جو ہے وہ وین ہے. اگر کوئی آپ عمل کرتے ہیں اور آپ کا جو بلیف ہے وہی غلط ہے تو سب وین ہے، بیکار ہے، ضائع کر رہے ہیں وقت کو. سو ڈیڈز جو ہے وہ جاتے ہیں آپ کے عقیدہ اور بلیف کے ساتھ ساتھ. نیک عمل کرو تبھی اللہ تعالیٰ سورہ العصر میں فرماتے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر. یہ جو سورہ العصر ہے، سورہ 103، یہ بہت جامعہ سورت ہے، بہت جامعہ اس اعتبار سے کہ اللہ پاک نے پوری چیز کو پکڑ کے نا ایک باکس میں، بتا خزانے کو ایک صندوق میں ڈال دیا. آخرت میں بچنے کا خزانہ کیا ہے؟ والعصر، یا قسم کھائیے زمانے کی، دا پیسج آف ٹائم، انڈیڈ دا مین از ان گریٹ لاس، کہ انسان بالکل بالکل خسارے میں ہے، سوائے ان کے الا الذین آمنوا، جو ایمان لے آئے. میں نے کہا تھا نا ایمان پہلی شرط ہے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پھر نیک عمل کرتے رہے، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، اور حق سکھاتے رہے، دعوت دیتے رہے. حق کیا ہے؟ سب سے بڑا حق کیا ہے؟ اللہ ایک ہے، وہ اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی نہیں، اس کے ساتھ کسی کو آپ نہیں شریک کر سکتے بے شک کیسی بھی صورت ہو. نمبر ون شرط یہ ہے. تو یہ اس لیکچر انشاءاللہ جو آج کا ہے وہ اسی کے اوپر ہوگا. پہلے جو کچھ حصے میں میں آپ کو جو شرک کی جو اقسام ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا، اور دوسرے پارٹ کے اندر میں بائبل سے ریلیٹڈ بتاؤں گا کہ بائبل کے اندر موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تینوں نبیوں کے بیچ میں آیوٹا ڈفرنس بھی نہیں ہے عقائد کے اندر. دیکھیں رسالت کے جو شرعی معاملات ہوتے ہیں اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، وہ بھی اختلاف راج مرجو والا، لیکن جو بنیادی عقیدہ ہے وہ فرق نہیں ہوتا. لا نفرقو، اللہ قرآن فرماتے ہیں کسی نبی کے عقائد میں فرق نہیں تھا،
صرف شریعت بدلتی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے وقت کچھ شریعت کے اصول ضروری تھے، پھر وہ حضرت عیسیٰ کے وقت کچھ ہو گئے، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ہو گئے، لیکن عقیدہ عقائد کے اعتبار سے تمام انبیاء جو تھے ان کا ایک ہی عقیدہ تھا، اور وہ شروع سے تھا کہ اللہ ایک ہے، ایک رب کی عبادت کرو، ایک رب کی، ہر نبی آیا کہا ایک رب کی عبادت کرو، میری عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میرا ریوارڈ اللہ تیرے ساتھ اور باقی میرا کچھ نہیں ہے دنیا میں۔ یہ تمام نبیوں کی آپ ٹیچنگز دیکھ لیں یہی ہیں۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں ہم نے کبھی کسی نبی کو نہیں کہا کہ جا کے دنیا میں کہو کہ وہ خود رب ہے، نعوذ باللہ۔ اور آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں، آپ اٹھا لیں فلسفے، کوئی شخص آ کے، نبی آ کے یہ نہیں کہا کہ میں ایک نیک بندے نے آ کے نہیں کہا میں خود رب ہوں۔ کہا تو کس نے؟ فرعون نے، نمرود نے، اور اس کا آپ نے دیکھا انجام کیا ہوا۔ اب کسی کے مرنے کے بعد لوگ اس کو بنا دیں خدا، تو اس میں وہ کیا کرے؟ حضرت عیسیٰ کے بعد جو اختلافات ہوئے اس میں حضرت عیسیٰ کو خدا بنا رہے، کوئی خدا کا بیٹا بنا رہے، کوئی تسلیس کا حصہ بنا رہے، وہ ان کا مسئلہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وائل ہی واک ڈاؤن آن دس ارتھ ہی نیور سیڈ آئی ایم گاڈ، ہی نیور سیڈ ورشپ می۔ یہ آپ لوگ جو ٹھونسنا چاہتے ہیں یہ آپ کا بزنس ہے۔ اس سے جو بدھا ہے اس نے کبھی نہیں کہا کہ میں خدا ہوں، کبھی نہیں کہا، کس نے نہیں کہا؟ کوئی شخص آپ دیکھ لیں اٹھا کے ریلیجیس اسکرپچرز میں اسے خود کہا کہ میں خود گاڈ انکارنیٹ ہوں، کبھی بھی نہیں۔ اور یہی ہمیں معاملہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ملتا ہے۔ اور تمام زوراسٹری جو ہے، زوراسٹرنزم جو ہے، کبھی اس نے بولا اہورا، یہ جو آپ اس کی جو ہے بک جو ہے اس کے اندر آپ پڑھ لیں، کبھی اس بندے نے کلیم نہیں کیا کہ میں خود خدا ہوں۔ لیکن آپ دنیا خدا مان رہی ہے یا کوئی بھی شخص اس کو ایک ہولی ڈیوائن جو ہے اینٹیٹی سمجھتا ہے، وہ اس کا پرابلم ہے، اس بندے کا پرابلم نہیں ہے۔ تو شرک کے اندر، یہ میں آپ کو پہلے اسلام کے پوائنٹس بتا دوں کہ اسلام کیا کہتا ہے۔ دیکھیں جو آیت میں نے شروع میں پڑھی تھی، یہ وہ تین آیات ہیں جس نے مجھے ہلا کے رکھ دیا۔ یہ تین آیات ہیں جس کی وجہ سے آج میں دین کا کام کر رہا ہوں الحمدللہ، اور اللہ پاک اس کو لیتے رہے مرتے دم تک، آمین تو ما آمین۔ وہ کیا ہے؟ اب سنیں، تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے جب شک فرسٹ ٹائم انسان نے دنیا میں یہ بات بنائی تھی کہ خدا کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے، تو اللہ نے غصے سے درختوں پہ کانٹے اگا دیے۔ حدیث قدسی کی اگر آپ پڑھیں نا، جو 40 بہت فیمس ہے، امام نووی جو ہے رحمۃ اللہ علیہ نے اکٹھی کی ہوئی ہیں، اور مختلف لوگوں نے جو ہے، جو 40 حدیث ہیں اس میں جو حدیث قدسی ہے جو نمبر ون ہے، اس کے اندر آپ پڑھیں کیا لکھا ہے۔ حدیث قدسی کسے کہتے ہیں؟ جس میں اللہ پاک جو ہے وہ قرآن میں نہیں ہوتی لیکن اللہ پاک کلام کرتے ہیں نبی سے، تو کہا کہ او نبی، او محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دنیا مجھے گالی دیتی ہے، اندازہ کریں گالی۔ تو پوچھا گیا کیا مطلب یا اللہ؟ تو نے فرمایا یہ کہتی ہے کہ میرا بیٹا ہے، یہ ہے اصل میں بات ساری۔ یہاں پہ ہم کتنا ریئیکٹ ہوتے ہیں، یہ ہمارا ایمان یہاں پہ کدھر ہے وہ نہیں نظر آئے گا۔ سنیں آیت کا ترجمہ، یہ ترجمہ ہی انف ہے کہ انسان شاکڈ ہو جاتا اللہ فرما کیا رہے ہیں، کہ سنیں اس بات کو اللہ کیا فرما رہے ہیں۔ سورہ مریم چپٹر 19 ورس 88 سے میں پڑھنے لگا ہوں، وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا، اور یہ کہتے ہیں کہ رحمان کا ایک ولد ہے، بگوٹن سن ہے، جنابہ بیٹا ہے۔ جان 3:16 بائبل کے اندر، لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا، اللہ فرماتے ہیں نہایت گھٹیا بات کرتے ہیں، نہایت گندی بات کرتے ہیں، ابومینیبل سٹف بکتے ہیں، مونسٹرس، یہ غلط بات کرتے ہیں اللہ کے بارے میں کہ اللہ کا بیٹا ہے۔ تقاد السماوات یتفطرن منہ، اگر آسمان جو ہے یہ سمجھ جائے تو یہ پھٹ جائے، تازہ کرے، یہ آسمان اگر سمجھ جائے، یہ سیلیسٹیل باڈیز، یہ کاسمک بیلنس، یہ ناسا کی ساری یہ جو آج تحقیق میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی مومنٹم کیا ہے، اللہ فرماتا ہے اگر یہ آسمان سمجھ جائے تم منہ سے کیا بکتے ہو تو یہ پھٹ جائے۔ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ، اگر یہ دنیا کو سمجھ آ جائے تو یہ اپنے ٹکڑے کر دے۔ یہ شق القمر کا جو واقعہ، یہ وہی شق ہے، عربی میں کہتے ہیں سپلٹ اسنڈر۔ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا، اور یہ پہاڑ ہیں یہ اپنے آپ کو کہیں ختم کر دیں، روئی بن جائیں۔ اَن دَعُوا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا، اور تم کتنے آرام سے کہتے ہو کہ رحمان کا ولد ہے، نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب سن لیں تو یہ پھٹ جائیں، تباہ ہو جائیں، اپنے آپ کو ختم کر دیں، ڈسیمیٹ کر دیں، اور تم ہو انسان ہو کے منہ سے کتنے آرام سے بک دیتے ہو کہ خدا کا بیٹا ہے۔
तुम कहना क्या चाहते हो खुदा का बेटा है? ये बेटा तो बायोलॉजिकल टर्म है, ये बेटा तो मुंह से बनाया हुआ है दुनिया में, ये जानवरों के लिए इस्तेमाल होता है, हस्बेंड्री के लिए, पेडिग्रीज के लिए, एंसेस्ट्रीज के लिए, इसका अल्लाह से क्या लेना देना है? खुदा का मखलूक की बायोलॉजिकल प्रोसेस से क्या लेना देना है? खुदा ने आपको बनाया, आप उसके मखलूक हैं। वो जब खुदा ने किसी को बना दिया, वो खालिक नहीं हो सकता कभी भी, वो मखलूक है, और मखलूक जो होती है वो कभी खुदा नहीं बन जाती। तो याद रखिएगा कि तारीख के अंदर सबसे बदतरीन शिर्क इस टाइम दुनिया में जो कर रहे हैं वो है क्रिश्चियंस। खुदा का जनावा बेटा, खुदा का बेटा। आप इन सबको बुला लें पैनल पे, पादरियों को, आप देखना हर शख्स डिफरेंट होगा। कोई कहेगा नहीं जी वो ब्रिटेन है, कोई कहेगा नहीं जी वो ये नहीं है, कोई कहेगा वो ये नहीं है। कोई भी एक शख्स भी जो है ना सही जवाब नहीं दे पाएगा कि यीशु मसीह का असल में मसला क्या है। और जब आप सबसे पूछेंगे तो वो कहेंगे हमारे अंदर रूहुल कुदस है, रूहुल कुदस हर एक के पास है, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है। जवाब सबके मुख्तलिफ, सोर्स ऑफ जो कमिंग है वो एक है। यहां से अब अंदाजा लगाएं ये कितने ये कंफ्यूज हज़रत ईसा के मामलात में। अल्लाह फरमाते हैं अगर ये सब समझ जाए तो ये खत्म हो जाए, और तुम कितने आराम से कहते हो। अब सुने, बात क्या अधूरी ना रह जाए। ये जो नासा के बारे में अभी अल्लाह ताला जो आसमान बता रहे हैं क्या है, 7 आसमानों का जिक्र है कुरान में, 7 हेवंस। और ये क्या है, अल्लाह फरमाते हैं सूरह मुल्क के अंदर कि ये जो सबसे नीरेस्ट हेवन है इसको हमने डेकोरेट कर दिया है लाइट्स। और लाइट्स क्या हैं? सितारे या नेब्यूला या गैसेस या कुछ भी कह लें, ये सारे जो हैं इसके एक्यूमुलेट है फर्स्ट हेवन के अंदर। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर आप सूरह नज्म पढ़ें चैप्टर 53 वर्स नंबर 49, तो अल्लाह फरमाते हैं अन्नहु हुवा रब्बु शुअरा, मैं हूं खुदा सितारा जो है शुअरा का या शेरा का, स्टार सीरियस। ये वो सितारा है जो रात के टाइम ग्लो करता था, तो अरब जो थे अय्यामुल जहलिया के वो डर जाते थे, वो कहते थे ये खुदा है। तो अल्लाह कहते थे अन्नहु हुवा रब्बु शेरा, मैं हूं रब इसका, शेरा का, खुदा का, मुझसे डरो, इससे क्यों डरते हो। और नासा ये बताते कि ये सितारा जो है ये हमारी दुनिया से 7.5 या 8 लाइट ईयर्स अवे है, और लाइट ट्रेवल करती है, याद रखिएगा, 9,500,000,000,000,000 किलोमीटर्स एक साल में। इसके अंदर भी डिफरेंसेस हैं, नासा के अंदर लाइट की स्पीड अब क्या है, 12 लगभग यही होती है, इतनी ही स्पीड में जो है लाइट ट्रेवल करती है। तो अब आप अंदाजा करें कि लाइट की ये रफ्तार है, वो चलती जा रही है, चलती जा रही है, चलती जा रही है, और वो एक साल में 9,500,000,000,000 किलोमीटर्स को तय कर लेती है। तो 7 और 8 लाइट ईयर्स का क्या मतलब हुआ कि 9,500,000,000,000 किलोमीटर्स को आप मल्टीप्लाई कर दें, आपके पास परसेक यूनिट के अंदर, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के अंदर एक जवाब आएगा जो आम कैलकुलेटर्स में आ ही नहीं सकता। यह है मामला सिर्फ आपके एक सितारे का दुनिया से। और फर्स्ट हेवन के अंदर कितनी गैलेक्सीज हैं, कितना कुछ है। पहले आपका निजाम शमसी आ गया, सोलर सिस्टम। सोलर सिस्टम जो है वो आपका इटसेल्फ एक जो है मिल्की वे के अंदर है, जो स्पाइरल मिल्की वे है। उस स्पाइरल मिल्की वे के अंदर एक आर्म है, एक बाजू है स्पाइरल का, उस बाजू के कहीं किसी जाके खुदरे के अंदर आपका निजाम शमसी मौजूद है। और वो जो बाजू है, वो जो सेंटर पॉइंट है ब्लैक होल, उससे 27,000 लाइट ईयर्स का फासले पर है, और उसको पूरे उस बाजू पर चक्कर लगाते हुए पता नहीं कितने बिलियन लाइट ईयर्स लग जाएंगे उसको सिर्फ एक आर्म के ऊपर पूरे बाजू पे ब्लैक होल का चक्कर लगाने में। ये नासा आपको बता रही है, ये आपका है रेडियस और डायमीटर 165 बिलियन लाइट ईयर्स है आपकी पूरी यूनिवर्स का, जो आज तक उन्होंने हबल टेलीस्कोप से सो फार जो है अल्ट्रावायलेट, गामा रेज और एक्सरे से उन्होंने निकाले हैं ये मेजरमेंट्स। आप अंदाजा करें, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ये है फर्स्ट हेवन। अगर आसमान को समझ आए तो ये फाड़ दे अपने आप को, और उसके दूसरे हेवन में आप पहुंच नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं सूरह रहमान चैप्टर 55 वर्स 33 में कि तुम पहला आसमान चीर कर दिखाओ। अल्लाह फरमाते हैं तुम हरगिज नहीं चीर सकते इल्ला बि सुल्तान, अल्लाह की हक जो हुक्म और अल्लाह के जो कहते फैसले के बगैर तुम पहला आसमान भी चीर नहीं सकते। तो अगर आप पहला आसमान नहीं चीर सकते, आप पहले आसमान में फंस चुके हुए हैं। और ये सारा पहला आसमान जो है ये 3 डायमेंशनल स्पेस है, जिसको आप दुनिया में आप कहते हैं जो बिग बैंग या किसी भी कोई चीज धमाका या कुछ भी हो, इससे ये टाइम एंड स्पेस जो है रिलेटिव होना शुरू हो गया एक दूसरे के साथ। इसके अंदर आप बैठे हुए हैं, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ये पूरा जो है निजाम फट जाए, तबाह हो जाए। और कुरान में अल्लाह ताला कसम भी खाते हैं
یہ جو آسمان کی بڑی عظیم قسم ہے، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم، اللہ فرماتے ہیں قسم ہے یہ جو تمام سیلسٹیل بات اور یہ ستارے جو بڑے بڑے ہیں، اور اللہ فرماتے ہیں بے شک یہ بڑی عظیم قسم ہے کہ ایک قرآن ہے جو اللہ کی طرف سے آیا ہے۔ یہ ہے بات، اللہ پاک خود فرما رہے ہیں، یہ جو البروج سورہ البروج موجود ہے، یہ تو ہے ستارے، تو بہت بڑی چیز ہے۔ اللہ پاک قرآن فرماتے ہیں کہ انسان کا بننا زیادہ کمپلیکس ہے کہ یہ پوری کائنات کو میں نے کاسمک بیلنس پہ کھڑا کر دیا۔ والسماء رفع ووضع المیزان، سورہ رحمان فرماتے ہیں کہ پورا آسمان کاسمک بیلنس پہ کھڑا ہوا ہے۔ یہ ہے سارا نظام، اتنا جو ہے سوفسٹیکیٹڈ نظام۔ اس نظام کو بنانے والا، اس کے بارے میں تم بکتے ہو کہ وہ اس کا ایک بیٹا ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ دنیا میں آیا اور وہ ہمارے جذبات سمجھنے کے لیے، جس کا ایک خالق نے اتنا کچھ ٹائنی مائنیوٹ مائکروسکوپک لائف بنا دی، اس کو ایک بندے کو سمجھانے کے لیے ایک اپنا ہی بیٹا پیدا کرنا پڑا ہے۔ کوئی سینس استعمال کریں، جب آپ کوئی بات کرتے ہیں کوئی عقل سے استعمال کیا کریں کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں دنیا کو۔ جتنا کانسیپٹ اچھا ہوگا اتنا آپ کا بیہیویئر اچھا ہوگا، جتنا آپ کا گھٹیا کانسیپٹ ہوگا خدا کے بارے میں اتنی گھٹیا آپ کی سوچ ہوگی۔ دا موسٹ پریپوسٹرس پریپوزیشن از ریڈیلی بی انڈرسٹوڈ بائی دا موسٹ سپرسٹیشیس اینڈ کریڈیولس پیپل۔ یاد رکھیے گا، دا موسٹ پریپوسٹرس، اگر کوئی شخص پریپوزیشن پیش کرتا ہے، پروپوزیشن کہ اگر ایک گھٹیا سے گھٹیا ایک بات تجویز کرتا ہے، ریڈیلی بی انڈرسٹوڈ بائی دا موسٹ سپرسٹیشیس اینڈ کریڈولس پیپل۔ اور یہ بالکل یقین رکھے کہ یہ جو جتنے سپرسٹیشیس ہیں، کریڈولس پیپل ہیں، یہ نان سینس پیپل ہیں، یہ وہ بھی بلیو کر لیں گے۔ آپ انہیں کچھ بھی بتاؤ، کچھ بھی بتاؤ، وہ بلیو کر لیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ مینٹیلٹی ہی جب ڈسٹربڈ ہو، اندر سے پیچ ہی ہل گئے ہوئے ہوں دماغ کے، تو اینی تھنگ یو کم اینڈ گریب، خدا کچھ بھی کر سکتا ہے۔ یہ لاجیکل ایرر ہے، کیونکہ خدا کے شان و شایان ہی نہیں ہے۔ قرآن کہتا شان و شیان ہی نہیں ہے کہ تمہارا کوئی بیٹا ہو یا اس کا کوئی جو ہو دنیا میں کوئی وراثت ہو یا دنیا میں کوئی اس کی نسل ہو۔ کیوں؟ نسل یاد رکھیے گا، یہ انسانوں کی ضرورت ہے۔ باپ ہے وہ، جو اس کی نسل چاہیے، بیٹا پیدا ہوا، پھر اس کا بیٹا آگے باپ کا نام لے کے جا رہا، پھر اس کا نام لے کے جا رہا ہے۔ یہ نسل ضرورت آپ کی ہے، اولاد کی ضرورت آپ کی ہے، رب کو نہیں ضرورت اولادوں کی، رب نے اولاد لے کے کیا کرنی ہے۔ تو یہ کبھی سوچیں، اللہ پاک یہ جو ساری بات کرتے ہیں یہ ہمارے لیے ہے، یہ ہر کے لیے نہیں ہے۔ جو مخلوقات ہیں ان کی ضرورت ہے اولاد ہونا، اولاد آپ کا نام لے کے جاتی ہے، اولاد آپ کو ہیلپ کرتی ہے، خدا کو ضرورت ہی نہیں اولاد کی۔ کرسچن سے پوچھیں کہ اگر اولاد تھی تو پھر ایک بیٹا کیوں تھا، دو کیوں نہیں، تین کیوں نہیں، چار کیوں نہیں، پانچ کیوں نہیں؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بات اتنی گندی ہوتی جائے گی کہ انسان کہتا ہے کہ یار یہ کیا ہے، ان کا کیا فلسفہ ہے۔ تو اس لیے قرآن پہ اگر یہ آ جائیں تو ان کو پتہ چلے کہ ان کو سارا ان کی چرچ نے کریٹ کیا ہوا ہے، یہ رومیوں اور یونانیوں کے جو اثرات تھے ان کے مذہب میں داخل ہو گئے۔ 25 دسمبر آپ اٹھا لیں، آپ ایسٹر ڈے اٹھا لیں، یہ کوئی پادری ثابت نہیں کر سکتا 25 دسمبر ایسٹر ڈے جو ہے یہ کرسچینٹی اور مشرقی یہ سارے عقائد ہیں، یہ سارے مغربی تہذیبیں ہیں جو ادھر سے یروشلم سے جو مغرب ممالک تھے، گریس اور یونان، ان کے یہ فلسفے ہیں سارے۔ تو اللہ کا شان و شیان ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے بیوی کو رکھے یا وہ کوئی اپنی اولاد رکھے۔ پھر سورۃ جن میں اللہ فرماتے ہیں، اگر تو اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے تو پھر اللہ کی بیوی لاؤ، بیوی لاؤ۔ دنیا میں تم کسی کو کہو جی میرا بیٹا اور اس کی بیوی نہیں ہے تو کیا بیٹے کو کہا جاتا ہے؟ کیا رقب دیے جاتے ہیں اگر بیٹا بن باپ کے پیدا ہوا ہو، یا باپ کا پتہ نہ ہو یا ماں کا پتہ نہ ہو، کیا کہتے ہیں اس بیٹے کو دنیا کی لینگویج میں؟ اللہ فرماتے ہیں تم اپنے لیے بیویاں رکھ کے بچے پیدا کرتے ہو اور اس کو کہتے ہو یہ میرا بیٹا ہے، اور میری بیوی کوئی نہیں تو میرا بیٹا بنایا ہوا۔ یہ ہے مینٹیلٹی، اللہ پاک جو ہے اس مینٹیلٹی کو مارنا چاہتے ہیں کہ سوچو تم بکتے کیا ہو منہ سے۔ یہ شرک کبھی معاف نہیں ہوگا، یاد رکھیے گا، یہ اللہ پاک نے قرآن میں کہہ دیا میں معاف نہیں کروں گا۔ اور یہ جو شرک، ننگا شرک، ننگا ترین شرک جو کرسچینٹی کر رہی ہے، اس کی تو معافی ہرگز نہیں ہوگی۔ کتنا نیک کرسچن کیوں نہ ہو، مدر ٹریسا کیوں نہ ہو، فلانا کیوں نہ ہو، فلانتھروپسٹ کیوں نہ ہو، دنیا کا سب سے بڑا فلانتھروپسٹ کیوں نہ ہو، اگر اس کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا نے ایک بیٹے کو پیدا کیا اور وہ بیٹا سلیپ پہ چڑھ کے مر گیا، تو یاد رکھیے گا وہ بیٹا جس کو یہ خدا کہتے ہیں، وہ تو خود بنچ آف دا جوس سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکا۔ وہ تو کراس میں ان کی بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ مائی گاڈ وائی داؤ ہیز فور سیکنڈ می، اور اب تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، ذلیل اور رسوا کر دیا۔ اس کی کوئی ایکسپلینیشن پادری آپ کو نہیں دیں گے کبھی بھی۔ بس چرچ میں پڑھاؤ ہللویا،
ये है गॉड इज लव, जीसस इज लव, लविंग फादर इन द हेवन, लेकिन नंबर सब चैप्टर 31 नहीं बताएंगे यहाँ खुदा ने हुक्म दिया सबको मार दो, बच्चों को मार दो, कत्ल कर दो, औरतों को मार दो, जो बच्चा दूध पी रहा उसको मार दो, जिस जिस जो जो मिले मार दो, गधे को मार दो, दरख्त काट दो, ये नहीं आपको बात बताएंगे कभी भी। ये कभी बातें आपको चर्च में नहीं सुनने को मिलेंगी। मिलेंगी क्या? सिर्फ God so loved the world that he gave his only begotten son and whosoever should not believe him he'll never have eternal life and will perish. Yeah, iske opposite ho gaya ki whosoever believes in him will have eternal life and will never perish. Ye hai John 3:16. Ye John chapter 14 bas. No man has come unto father but by me. Bas ye cheez hai ek chunk jo hai na chunks of chunks jo hai na chote chote words padhe hue hain. आई एम अ फादर आर वन, जॉन 10:30, ये इसे पूरा कॉन्टेक्स्ट कभी आपको पेश नहीं करेंगे। आई एम अ फादर आर वन, ठीक है, फादर इन मी, यू आर थाउ इन यू एंड वी ऑल आर वन, ये सारी चीज़ें आपको पेश करते रहेंगे, लेकिन कभी ये नहीं बताएंगे कि खुदा ने जो कत्ल किए लोगों को उसके बारे में क्या जस्टिफाई, एक बेबी उसको भी कत्ल किया उसके बारे में क्या जस्टिफाई, उसके लिए कोई आपको जवाब देने की जरूरत नहीं है। तीन शिर्क की अकसाम है, याद रख लिएगा। नंबर वन शिर्क बिज़ात, बदतरीन शिर्क, बदतरीन शिर्क, बदतरीन शिर्क जो क्रिश्चियनिटी के अंदर आ चुका हुआ है। शिर्क की जात का क्या मतलब है? खुदा को नीचे उतार देना, या खुदा का बेटा बना देना, या फिर किसी इंसान को खुदा का रुतबा दे देना, ये तमाम जो है ये शिर्क फिजात है। गॉड इनकारनेशन या गॉड इनकारनेट या गॉड री इनकारनेशन फलसफा है ये जो हिंदुओं का है, ये जो है क्या नाम है धर्मा कर्मा री इनकारनेशन, ये सारा जो शिर्क फिजात है, बदतरीन शिर्क, बदतरीन शिर्क, कभी माफ नहीं किया जाएगा। ये बात याद रखिएगा, अल्लाह पाक ये शिर्क माफ नहीं करेंगे। दूसरा जो शिर्क है वो है शिर्क फिसफात। अब शिर्क फिसफात जो है ये है कॉम्प्लिकेटेड। जिस एक शख्स है दुनिया में उसका नाम रहमान है, तो रहमान अल्लाह का नाम भी है, अर रहमान। अब अर रहमान किसी को दुनिया में नहीं आप कहेंगे, उसमें लग जाएगा डेफिनेट आर्टिकल, लेकिन रहमान है तो रहमान सिफ्त है अल्लाह की, रहमान रहीम, रहमान और रहीम में क्या फर्क? रहमान का मतलब ठाटे मारता हुआ जैसा समंदर होता है, रहमान की उसकी रहमत ठाटे मारते हुए समंदर की तरह है, और रहीम का मतलब है धीम भी रहमत है उसके अंदर। अर रहमान निर रहीम, ये दो है अल्लाह ताला की एट्रीब्यूट्स सिफात। अब रहमान और रहीम किसी इंसान में भी हो सकता है, मादा ये रहम दिल इंसान है, तो वो क्या खुदा बन जाएगा? नहीं। तो ये जो फलसफा है इसको समझ लें, ये भी गड़बड़ हुआ क्रिश्चियनिटी में। गॉड ने कहा लेट देयर बी लाइट, तो कहते जो अल्लाह का कलाम है लोगोस है वो खुदा हो गया। नहीं भाई, नहीं, खुदा की जो है, जो खुदा का जो इल्म है वो अताई इल्म है, हमारे पास खुदा का अपना इल्म है। ये सारी फलसफाएं इल्मुल कलाम की बातें हैं, इसकी मैं डिटेल में नहीं जान जाता, लेकिन आपका जो अताई इल्म है वो खुदा ने आपको दिया, एक्वायर्ड नॉलेज है, आपका अपना नहीं है। खुदा अगर कोई कलाम यूज करता है वो कलाम जो है वो खुदा नहीं बन जाता, वो आप रह जाते हैं, वो इंसान मखलूक है। जिस तरह मैं बोलता हूं, बोली जा रहा हूं, मेरे लफ्ज और अल्फाज मैं नहीं बन जाता, वो मेरे हैं। इसी तरह खुदा ने अगर किसी को कलाम से पैदा कर दिया तो वो खुदा नहीं बन जाता, कलाम कलाम है, वो अल्लाह ताला की सिफात हैं, सिफात, उसका इल्म उसका अपना है, कलाम उसका अपना है, उसका उसकी हदायत जो वो आपको देता है वो उसकी अपनी जो आपको शेयर करवाया जा रहा है। खुदा जब बोलता है तो बोलने का मतलब नहीं वो ज़बान से बोलता है, अगर वो सुनता है तो ये मतलब नहीं वो बायोलॉजिकल ईयर से सुनता है कि वो साउंड वेव्स आपके कान में जा रही हैं, फिर वो बोन्स को वाइब्रेट कर रही हैं, बोन्स आपके जो आगे वेस्टिबुलर सिस्टम है उससे जरिए वो आपके ब्रेन को मैसेज दे रहा है। ये अल्लाह ताला नाऊज़ बिल्लाह ऐसे नहीं सुनते। अल्लाह देखते हैं इन आंखों से नहीं देखते कि लाइट आपकी आईज पर रिफ्लेक्ट हुई है, वो पीछे इमेज बनी ब्रेन में जाके, फिर उसने ब्रेन ने उसको इंटरप्रेट करके सीधी तस्वीर दिखाई, नाउज बिल्ला अस्तफुल्ला। ये भाई अक्वायर्ड नॉलेज है कि ह्यूमन लाइफ के अंदर है, एनिमल नेचर में। अल्लाह पाक इनसे पाक है, तभी जो है कुरान में सूरत इखलास के ऊपर मैं आपको बताऊंगा पूरा नजूल सूरत इखलास क्यों हुई इन पर्टेनिंग टू मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये बात समझ आ गई कि शिर्क सिफात जो है ये बहुत नाजुक है, इसकी डिटेल में जाना गुमराही है, जो इल्मुल कलाम से लोगों में होती रही। इससे इंसान को पाक होना ज़रूरी है और शिर्क फिजात से पाक होना ज़रूरी है, तो फिर इंसान जो है वो जन्नत में जाने की उम्मीद कर सकता है, इंटाइटल्ड।
अदरवाइज तो वो एंटर भी नहीं हो सकता उसके प्रेमिसेस में। अगर जिसका शिर्क फिज़ात गलत हुआ तोहीद इस एतबार से, और शिर्क फिज़िफात तोहीद इस एतबार से वो जन्नत नहीं जाएगा। तो एक बार याद रखिएगा, शिर्क फिज़ात बदतरीन शिर्क, बदतरीन शिर्क किसी इंसान को खुदा कह देना, या इंसान किसी, या खुदा को ऊपर से नीचे उतार के ले आना, या खुदा के साथ शरीक करना कि ये भी एक खुदा है जैसा तसलीस का हिस्सा बनाया हुआ लोगों ने, या खुदा का बेटा है, या उसको बायोलॉजिकल टर्म्स देके एसोसिएट पार्टनर्स करना, या बुत बना के उसकी पूजा करना, आइडल वर्शिपिंग जिसे कहते हैं कि खुदा जो है बुत के जरिए हम खुदा को पूछते हैं, यह है शिर्क फिज़ात और यह कभी माफ़ नहीं किया जाएगा। मैंने आपको आयत बता दी थी, सूरह निसा चैप्टर 4 वर्स 48, सूरह निसा चैप्टर 4 वर्स 116 और सूरह मरियम चैप्टर 19 वर्स 88, 89, 90। और फिर शिर्क सिफात है जो अल्लाह की सिफात है जो इंसान के अंदर भी कहीं ना कहीं से पाई जाती है, तो वो चीज़ भी इंसान को, इंसान जो वो रब नहीं बन जाता, वो रब से अताई भी है। जैसा सूरत आप अल हिज्र पढ़ें चैप्टर 15 वर्स 29, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब मैंने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया मैंने अपनी रूह फूंक दी। ये क्रिश्चियन बोलते हैं ना कि कुरान में तो लिखा हुआ है कि सिर्फ यसु मसीह जो है उनमें अल्लाह की रूह है, सिर्फ यसु मसीह अल्लाह के कलाम है। गलत बात है, तमाम चीजें अल्लाह का कलाम ही है। कुन फयकून, इन्ना मसल ईसा इंदल्लाह कमसल आदम खलकहुम मिन तुराबिन सुम्मा कालू लहु कुन सुम्मा काल लहु कुन फयकून। अल्लाह पाक क्या फरमाते हैं कि सिमिलिट्यूड ऑफ जीसस इन द साइट ऑफ गॉड इज द सेम ऑफ एडम, ही क्रिएटेड हिम फ्रॉम द डस्ट एंड ही सेड बी एंड ही वॉज। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि आदम की हूबरू वही मिसाल है जो ईसा इब्ने मरियम, या ईसा की हूबरू मिसाल है जो आदम अलैहिस्सलाम की है। दोनों को तराब से बनाया और दोनों को कुन फयकून के फलसफे से बनाया, हो और हो गया। तो ये अल्लाह ताला का जो हो और हो गया वो अल्लाह नहीं बन जाता, जो हिंदू फलसफा है, जो क्रिश्चियन ने भी ले लिया, लेकिन हिंदू जो है वो तो उसने इसको हैवॉक कर दिया। हमाहूस्त, जिसको आप कहते हैं पैन थीइज्म, एक पैन ले लो उसमें थीइज्म डालो, घुसेड़ के उसको मोड़ मोड़ के करते रहो, वो एक हो जाएगा पैन थीइज्म। एक है एंथ्रोपोमोर्फिज्म जो क्रिश्चियनिटी में आगाज हुई। एंथ्रो मतलब ग्रीक में इंसान को कहते हैं, सो एंथ्रोपोमोर्फिज्म मतलब के इंसान गॉड बन के दुनिया में आ गया, कार्नेट जिसको आप कहते हैं, गॉड इन कार्नेट। बदतरीन शिर्क पैंथीइज्म, आइडल वर्शिपिंग बदतरीन शिर्क, और ये तमाम फलसफाना हिंदुओं के जो हैं ये बदतरीन शिर्क फिर ज़ात में चला जाता है और शिर्क फिर जो है सिफात में चला जाता है। तो याद रखिएगा, क्रिश्चियन इस टाइम दुनिया में बदतरीन मजहब है शिर्क फिर ज़ात के एतबार से, और हिंदू बदतरीन मजहब है शिर्क फिर सिफात के एतबार से, और दोनों जो हैं इससे अल्लाह ताला ने कहा ये बदतरीन है और ये कभी जन्नत नहीं जाएंगे। अलमाइदा चैप्टर 5 वर्स नंबर 72, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या फरमाया, लकद कफर अल्लज़ीना कालू इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्नु मरियम, जिसने भी कहा कि ईसा इब्ने मरियम जो है वो खुदा है या खुदा के पास आसपास है, तो अल्लाह पाक ने क्या फरमाया कि उसने कुफर बका, उसने क्या बका, कुफर किया। वकाल अल मसीह, मगर मसाया ने क्या, या बनी इसराइल अबदुल्ला, ओ बनी इसराइल अल्लाह की इबादत करो, रब्बी व रब्बकुम जो मेरा रब है और तुम्हारा रब है, इन्नहु मैं युशरिक बिल्लाह किसी ने फिर अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक किया, फ़कद हर्रम अल्लाहु अलैहिल जन्नत, अल्लाह उसके लिए जन्नत हराम कर देंगे, वमा वहुवा नार और जहां नार जो जहन्नम उसका ठिकाना है, वमा लिज़ालिमीन मिन अंसार और फिर जो अंसार है मददगार है वो ज़ालिमून, वो कोई मदद करने नहीं भी तुम्हें ज़ालिमून। उस दिन आएगा ना ईसा आएंगे ना मूसा आएंगे, कोई नहीं आएगा अगर तुम शिर्क की हालत में मर गए। सूरह माईदा चैप्टर 5 वर्स 72। अब मैं आ जाता हूँ जो मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नज़ूल सूरत इखलास, इनके बारे में क्या मामला है। अब सुने, ड्यूट्रॉनमी चैप्टर 6 वर्स 4 में यहूदियों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, गौर से सुनिएगा, ड्यूट्रॉनमी चैप्टर 6 वर्स 4 हज़रत मूसा से पूछा कि ओ मूसा बताओ पहली वही क्या है, कमांडमेंट क्या है, तो हज़रत मूसा ने फरमाए इब्रानी में, शमा इसराइलो अदना इलाहैनु अदनाई इखद, कि सुन लो इसराइल शमा शहादत ले लो, इसको आज हम शहादा कहते हैं ना, हमारा शहादत का कलमा पढ़ लें, ये वही है शमा इसराइलो अदना इलाहैनु, ये जो इस्माइल वर्ड है ना इश्माएल, ये भी इधर से आया, इश्मा इश्मा कहते हैं शम, सुन लिया, हेयर एल का मतलब खुदा, खुदा ने सुन लिया,
क्या कि हजरत इस्माइल पैदा हो गए। याद रखिए इब्रानी साहब है वर्ड इश्माएल, इसी तरह है शमा इसराइल अदना इलाहैन अदना इखद, सुन लो ओ इसराइलियो कि हमारा खुदा, हमारा खुदावंद, हमारा रब एक है। इखद एक है मीनिंग अकेला तन्हा। आगे सुने कितने 1500-1600 साल बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, इन दोनों के बीच में फ़र्क है, सॉरी 1300 सदियों का फ़र्क है, 1300 और हज़रत मूसा के बीच में फ़र्क है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, और नबी से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम में 600 का लगभग फ़र्क है। तो पूछा गया सेम सवाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से यहूदियों ने कि चलो ईसा बताओ कि खुदा की कमांडमेंट क्या है, वही क्या है। मार्क चैप्टर 12:29, पहले हवाला था ड्यूट्रोनमी चैप्टर 6:4 से ऑनवर्ड्स, यह मार्क चैप्टर 12:29 में मरकस में एक यहूदी आके पूछा कि क्या है। यह वक्त था जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहना चाहिए था कि बाप बेटा और रूहुल कुदस हम सब एक हैं, जो क्रिश्चियन पूरी दुनिया को प्रीच करे, लेकिन हज़रत ईसा ने वर्ड बाय वर्ड वर्बेटिम बाय वर्बेटिम कोट किया मूसा अलैहिस्सलाम को, शमा इसराइल अदना इलाहैन अदना इखद, कि सुन लो इसराइल यहूदियों कि हमारा खुदा, खुदावन जो हमारा रब है वो एक है। सो फार सो गुड। आगे चले 600 या 500 साल बाद नजरान के अंदर यहूद नसारा बैठे हैं और उन्होंने पूछा ओ मोहम्मद बताओ तुम्हारी पहली वही क्या है। वो खामोश हो गए। जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, आर्क एंजल गैब्रियल, वो आए और उन्होंने कहा कुल इनसे कहो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हू अल्लाहु अहद कि अल्लाह एक है, अल्लाहु समद वो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद ना उसका बेटा है ना वो किसी के बेटे में से है, वो लम यकुल लहू कुफुवन अहद और कोई शय उस जैसी नहीं। सूरह इखलास चैप्टर 112 ऑफ द होली कुरान। और इसका मतलब अब समझे, अब है इसके अंदर गहरी बात करने लगा हूं। यह है सारी लैंग्वेज के ऊपर। अब दोनों लैंग्वेजेस कौन सी, मशरकी, ये जो आज की बाइबल ये तो मगरबी तर्जमे हुए हैं, यूनानी तर्जमे, यूनानी से क्या लेना देना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, यूनानी तहजीब से। कभी आप इमेजिन करें नबी आया जर्मन पर और कुरान लेकर आया अरबी में, यह है इनका हिसाब, या ये नबी आया अमेरिका के ऊपर और पढ़ा रहा है उर्दू में। कभी सोचे इनकी अकल को क्या हुआ भाई क्रिश्चियंस की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नबी हैं और पूरी न्यू अहदनामा यूनानी में। इब्रानी किधर है तुम्हारी भाई, इब्रानी कहाँ है, नुस्खे इब्रानी के पता कोई नहीं। बहरहाल अलग मौजू है, इस पर मैं इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करूंगा। अब सुने इब्रानी में इखद कहते हैं, इखद और याखिद, ओनली इखद वन, ये दोनों वर्ड बाइबल में कसरत से यूज हुए, याखिद इखद। इसका क्या मतलब है, इब्रानी में सिर्फ हा के ऊपर नुक्ता है अखद, जिस तरह मोहम्मद में हे पे वो खे पढ़ते हैं, जिस तरह मोहम्मद इब्रानी में कहते हैं मुहम्मद, मसीहा को कहते हैं, ये जो कहते हैं ना मसाया मसाया, मसाया नहीं है वर्ड असल में, मसाया जो यहूदी में वो कहते हैं मशखिया मशखिया, आप कभी ये सुने मुहम्मद, हिक्को मुमतकिम कुल्लो मुहम्मद इन जाहदुदी जाहदुदी व जहरही बैन यरूशलम, ये है इब्रानी असल जो क्लासिकल जो सब बोलते हैं। तो आप देखिए मुहम्मदिन, अब ये मुहम्मदिन इखद खे खा और हा का फर्क। अब सुने हज़रत मूसा ने कहा इखद, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा इखद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आहद, क्या फर्क है तीनों में, कोई फर्क नहीं है, एक ही रूट मीनिंग, एक ही जो है मशरकी जबान, अरबी इब्रानी और अरामिक, ये तीनों सिस्टर लैंग्वेजेस हैं और तीनों की तीनों मशरकी जबानें हैं, ये कोई मगरबी जबानें नहीं है। तो मशरकी जबान मशरकियों से सीखो आके, मगरबियों से सीखने की जरूरत नहीं है। तो आप सुने इखद का क्या मतलब वन, अहद का मतलब वन, याखिद का मतलब ओनली वन, ये ओनली इखद याखिद ये सब एक माने हैं, ओनली भी बन जाता है तर्जमे में, ये मुतरजम के हाथ में है जो उसने बेड़ा गरक करना है। असल बात है कि इखद कहते हैं इब्रानी के अंदर अकेला तनहा वन, जो उसका असल फहम में माना आता है, एक फहम का भी तो माना होता है ना, एक लुगवी माना होता है बात का, फहम में क्या समझा जाता है इखद को, मतलब तनहा अकेला। और आहद का मतलब क्या है, अक्सर लोग जो है तर्जमे में गलत नहीं करते, सही करते हैं, लेकिन इसका असल तर्जमा यह नहीं है, याद रखिएगा कुल हु वल्लाहु आहद, आहद का असल मतलब एक नहीं होता, असल आहद का मतलब है अकेला तन्हा। देखिए कितनी गहरी बात है, समझे इस बात को गौर से,
कुल हु अल्लाह अहद, अगर अहद की जगह वाहिद हो या वाहिद हो वो है न्यूमेरिकल वन। जब यहां पर आ गया अहद तो ये वन के साथ बन गया अकेला और तन्हा वन। ये बात समझें, ये फर्क हो जाता है। अब क्या मतलब हुआ तर्जमे का, कुल हु अल्लाह अहद, कहो कि अल्लाह तन्हा है, अकेला है, अल्लाह समद वो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जन्म दिया ना वो जना में से है, वलम यकुल लहू कुफ्वन, और कोई शय उस जैसी नहीं। कोई शय भी आप जिंदगी में अपने तसव्वुर करें वो रब ही नहीं है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आपके सामने फिर रहे, वो रब कैसे हो गए? कुरान कहता है कोई शय दिमाग में आ गई कि ये खुदा है, या आपने अपने जहन में कुछ फिगमेंट बना लिया है कि ये खुदा है शायद मेरा, मैं इसकी पूजा करता हूं, वो मुंह से आप इजहार नहीं करते, वो रब नहीं है। रब को तस्वीर में आप बना ही नहीं सकते, आपके डीपेस्ट फिगमेंट भी रब नहीं है, क्योंकि यही अल्लाह फरमाते वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कोई शय उस जैसी नहीं, कोई मिसाल उस जैसी नहीं, कोई दुनिया की फिगमेंट डीपेस्ट तसव्वुर कॉन्शियसली हो सब कॉन्शियसली हो वो खुदा पे फिट ही नहीं होता। बात खत्म होती, गेम इज ओवर। और वो तन्हा है, अकेला है, तो तन्हा चीज में कभी ट्रिनिटी आ नहीं सकती। तो ये है सारा कुरान का फलसफा और सूरत इखलास का नजूल। ये क्यों नाजिल की गई? ये नाजिल यहूद और नसारा के डेलीगेशन 3 days and 3 nights में की गई। अगर आपने इसका कंप्लीट जो डिबेट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपने अगर पढ़नी है जो यहूद और नसारा से हुई, आप मेरी वेबसाइट पर जाएं, QDCI की जो वेबसाइट है .info, उधर जाके आप बुक्स के सेक्शन में जाएं, उधर आपको एक किताब होगी द ग्रेट डिबेट्स ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको डाउनलोड करें। उसके अंदर रेफरेंस भी है कि कहां कहां से वो जो है उनकी डिबेट नबी की कॉपी हुई, कौन सी हदीस की किताबों से है, उसमें आप सारी डिटेल पढ़ें जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई। और सबसे प्यारी बात फरमाई नबी ने कि तुम कहते हो क्रिश्चियन के जीसस क्राइस्ट जो है वो खुदा है, तो बताओ फिर जॉन के अंदर तुम्हारी जो जॉन है गॉस्पल ऑफ जॉन में ये बात लिखी है कि नहीं लिखी हुई, जहां ईसा ने कहा कि आई हैव नॉट असेंडेड टू माय गॉड एंड योर गॉड, टू माय फादर एंड टू योर फादर। नबी पाक ने फरमाया बताओ फिर, अगर वो रब है तो वो ये क्यों कह रहा है कि मैं अपने ही बाप के पास नहीं गया, मैं अपने खुदा के पास नहीं गया, ना और तुम्हारा खुदा और मेरा खुदा, तुम्हारा बाप मेरा बाप, तो वो तो बाप सबका है बाइबल में। तो यहां क्रिश्चियन का मुंह बंद हो गया एज यूजुअल, जिस तरह क्रिश्चियन के मुंह बंद हो जाते हैं कि अगर ऐसा खुदा है तो बताओ फिर उन्होंने कैसे कह दिया कि मैं तो अपने ही खुदा के पास नहीं गया, एक खुदा दूसरे को कैसे खुदा कर, एक खुदा दूसरे खुदा को कैसे कह सकता तू मेरा खुदा। खुदा का मतलब पता है कोई लफ्ज के माने हैं आपकी जिंदगियों में, या बोलते रहते हैं जो मुंह में आता है? खुदा कहते हैं सस्टेनर, चैरिशर, क्रिएटर, बनाने वाला, पालने वाला, देखने वाला। खुदा कहते हैं ओमनी प्रेजेंट, ओमनीशियंट, ओमनीपोटेंट, कि जो शुरू से है, ना उसकी बिगनिंग है ना आखरत है, ना इन द खुदा की बिगनिंग जो है वो उसकी आखरत में, और उसकी आखरत उसकी शुरुआत में है। खुदा को तो कुछ समझ ही नहीं सका आज तक, तो खुदा तो, और आपकी बाइबल कहती है गॉड इज अ मिस्ट्री, कहती है कि नहीं कहती? तो जब यीशु मसीह नीचे आ गए तो फिर काय की मिस्ट्री है? जब खुदा ही नीचे आ गया फिर काय की मिस्ट्री है? तो मिस्ट्री तो सॉल्व हो जानी चाहिए, लेकिन आज तक मिस्ट्री सॉल्व नहीं हुई ट्रिनिटी। याद है कि जो दुनिया का सबसे कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर, पॉलिटिकल हैंड्स बाय द शो ऑफ डिविनिटी और अ डीटी ऑफ अ पर्सन, वो दुनिया में याद रखिएगा वो क्रिश्चियनिटी में आज। कंफ्यूजन, जो कॉग्निटिव डेसोनेंस, डॉक्ट्रिन डायलेमा, कॉन्ट्राडिक्शंस इन डॉक्ट्रिन एंड डॉगमास, ये सारी बीमारियां आपको क्रिश्चियनिटी में मिलेंगी। लेकिन बस चर्च में जाए, पैसा कमाए, प्रोस्टिट्यूट से पादरी पकड़ा जाए, डीफ्रॉक हो जाए, नया पादरी आए, फिर डीफ्रॉक हो, तीसरा पादरी आए, डीफ्रॉक हो जाए, बस सारी उम्र इनकी यही करते हुए निकल जाएगी। लेकिन दुनिया में एक भी सोल्यूशन अपनी रूहुल कुदस से ये नहीं दे सकते वेलफेयर ऑफ द वर्ल्ड के लिए। यह चैलेंज है क्रिश्चियन जो है, याद रखिएगा, चैलेंज है क्रिश्चियंस को दुनिया के अंदर कोई भी अपनी बाइबल से, अपने फलसफे से ये दुनिया के वेलफेयर के लिए एक वर्ष पेश नहीं कर सकते। सारी बस बातें हैं बाइबल के अंदर, किसी का सलूशन नहीं है, प्रॉब्लम के सलूशन नहीं है, बस बातें हैं, बातें। लव योर नेबर ये प्रॉब्लम का सलूशन नहीं होता, ये आपका इंटरनल मसला, ये हर चीज पढ़ाती है। बताओ क्या इस्लाम का, बताओ तुम्हारी बाइबल में क्या इकोनॉमिक सिस्टम है जो दुनिया में एक अमन कायम करेगा, सोशल जस्टिस। बताओ तुम्हारी बाइबल में क्या पॉलिटिकल सिस्टम है जो अमन कायम करेगा और जस्टिस। बताओ तुम्हारी बाइबल में क्या जो है सोशल सिस्टम है, कवानीन और सोशल लॉज,
बताओ जो दुनिया में तुम वेलफेयर के लिए अप्लाई कर सकते हो, तुम्हारे पास कुछ नहीं है सिवाय प्रीचिंग के और सेल्फ एक्सटेसी यूफोरिया और सेल्फ जो है क्या नाम है रिहैबिलिटेशन के और सेल्फ जो है ना तुम्हारे वो कहते हैं ना कि रूह स्पिरिट इनसाइड आ गई है, अब मैं जो हूं बच गया हूं और मैं अब जन्नत में जा रहा हूं, सिवाय जो तुम्हारे अंदर का जो यूफोरिया है, अंदर की सेल्फ फील ही फीलिंग्स है और इनसाइड चेंजिंग है वही हो सकती है। बाकी हकीकत में वेलफेयर के लिए एज अ सोसाइटी आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते, बेशक कितने बोर्न अगेन इकट्ठे कर लें, कितने आप पादरी इकट्ठे कर लें, कितनी प्रीचिंग इकट्ठी कर लें, लेकिन याद रखिएगा ह्यूमैनिटी एज अ होल इन अ क्रिश्चियनिटी इज गोइंग डाउन एवरी सेकेंड एंड एवरी दैट इज वाई दे आर कमिंग टू इस्लाम। तो आप नोट करें कि क्रिश्चियनिटी के अंदर सिर्फ यही होगा इंफरादी चेंजिंग, मेरे अंदर चेंज आ गया, पहले मैं ड्रंक कार्ड था, मैं जानी था, मैं शराबी था, पता नहीं मैं क्या क्या था, अब मेरे अंदर चेंज आ गया है विद इन। भाई ये चेंज तो तुम्हारे अंदर विद इन आ गया, लेकिन सोसाइटी के लिए क्या आंसर्स हैं तुम्हारे पास, पॉलिटिकल निजाम क्या ले करोगे, सोशल निजाम क्या है तुम्हारे पास, इकोनॉमिकल स्ट्रक्चर क्या है तुम्हारे पास, बताओ इसके बारे में क्या है। तुम्हारा तो दीन ही दीन नहीं रहा, तुम तो कहते हो कि क्रिश्चियनिटी मजहब ही नहीं है डूज और डोंट्स का, क्रिश्चियनिटी तो एक रिलेशनशिप है खुदा के साथ, तो रिलेशनशिप तो जाती मामला होता है, वो तो रियासत के लिए बनता ही नहीं है कभी, तो रियासत के लिए क्या, दुनिया में चलाने के लिए तुम्हारे पास क्या निजाम है, तुम सेकुलर सिस्टम को तो फॉलो कर रहे हो, तुम्हारा किंगडम ऑफ गॉड किधर गया, जीसस क्राइस्ट ने कहा था थाय किंगडम कम ऑन दिस अर्थ एज सेम एज इट इज इन द हेवंस, थाय किंगडम मस्ट कम, कहां है वो थाय किंगडम आपकी, वो किंगडम तो नजर ही नहीं आती यहां पर, वो किंगडम कैसे बनेगी आप लोगों के पास, तो आप लोगों को तो मजहब को ही सारा रिलेशनशिप बना दिया, मैं बस सेल्वेज्ड हो गया, मैं बस एक्सट्रिकेटेड हो गया, मैं भाई यूफोरिया और ये जो एक्सटेसी और बस इसके अंदर मैं गुम होके मेरे अंदर चेंज आ गया, मैंने जीजस की लाइफ पढ़ी मैं चेंज हो गया। अजीब यार बातें, दुनिया के से बेवकूफाना बातें करते हो यार, ओ भाई दुनिया के लिए तुम लोगों ने क्या करना है, हज़रत ईसा अलैहि सलाम ने दुनिया के लिए क्या पैगाम दिया, वो तो दिया ही नहीं, उन्होंने तो कहा था कि मेरे बाद जो आएगा वो पैगाम फैलाएगा, आई हैव येट मैनी थिंग्स टू से unto यू बट ही कैन नॉट बियर देम नाउ, हाउ बिट वेन ही द स्पिरिट ऑफ ट्रूथ विल कम ही विल गाइड यू टू द ऑल ट्रूथ एंड ही शैल नॉट स्पीक ऑफ हिमसेल्फ व्हाट्स एवर ही शैल हेयर दैट ही शैल स्पीक एंड ही शैल टेल यू मैनी न्यू थिंग्स टू कम एंड ही शैल ग्लोरीफाई मी। 8 मेल जो है मैस्कुलिन जेंडर इस्तेमाल किए गए हैं, ही और ये कौन ही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, He shall tell you many new things to come and he shall glorify me। किसको glorify किया आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बताएं मुझे Christianity के बाद कौन सा मजहब आया जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईसा अलैहि सलाम और मरियम अलैहि सलाम को glorify किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, बताएं आफ्टर Christianity कौन सा फेथ है, इस्लाम है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, आल इमरान चैप्टर 3 वर्स 42 टू 49 पढ़ लें, सूरह मरियम चैप्टर 19 वर्स 27 टू 33 पढ़ लें, Annunciation, the birth of Jesus Christ, पढ़े वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा वमिन अल मुकर्रबीन वमिन अस्सालिहीन, किसकी तारीफें हो रही है, किसको ग्लोरिफिकेशन हो रही है, ईसा अलैहि सलाम को हो रही है, कौन कर रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं, किसने किया मुझे बताएं, सबसे आसान तरीका क्या था मुसलमानों के लिए कि वो हंस पड़ते हैं हज़रत ईसा की कहानी पर, नाऊज़ बिल्ला, लेकिन क्यों ना हंसे, क्योंकि वो हकीकत है, ये अल्लाह ताला नबी पाक से बता रहे हैं कि यह हुआ मरियम अलैहि सलाम, वो तो बड़ी पाक औरत थी, पाकीजा औरत थी, तो ये सारी बातें बताएगी वही के जरिए। तो बाइबल के मुताबिक लिखा हुआ है, आप हज़रत ईसा के अलैहिस्सलाम के अपने मुंह से कि मैंने बहुत सी चीजें तुम लोगों को बतानी है थी लेकिन तुम लोग नहीं अभी ले सकते, जब वो आएगी स्पिरिट ही शैल नॉट स्पीक ऑफ हिमसेल्फ व्हाटएवर हियर ही दैट ही स्पीक, आप तो कहते हैं कि जो हेयर और स्पीकिंग का मामला ही नहीं है होली स्पिरिट के साथ, वो तो इल्हाम करती है, ये हेयर और स्पीक मामला कहां से हुआ, ये कुरान में हुआ, जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं कुल से ओ मोहम्मद, कुल कहते हैं अरबी में, कहो दैट व्हाटसोएवर ही हज़रत ईसा ने कहा जो वो सुनेगा वो बोलेगा, कुल ओ मोहम्मद कहो इनसे सुना और बोला हू अल्लाहु अहद, ये एग्जैक्टली जो ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसे फिट होती है, इसे ग्लव है, and he will not speak of himself whatsoever he shall hear that he shall he speak he will tell you many new things to come, kitni nayi cheeze nabi ne khabar di, ye hoga wo hoga and he shall glorify me, aur wo mujhe glorify karega, bataye mujhe muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ilawa
आफ्टर क्रिश्चियनिटी किसने हजरत ईसा को ग्लोरीफाई किया है? मुझे बताएं आप क्रिश्चियंस, आप क्यामत की सुबह तक नहीं बता सकते। और अगर आप कहते हैं ये रूहुल कुदस थी जो आज हर पादरी टॉम डिक एंड हैरी और जो मैथ्यू मार्क लूक जॉन के पास आई, तो बताएं किसने कहा कि मैं मैथ्यू ने कहा कि ये रूहुल कुदस मेरे कान में बोलती थी और मैं बोलता था तो वो लिखा जाता था। बताएं मुझे आप, आपका तो फलसफा ही अलग है। आप तो कहते हैं हर चीज इल्हाम हुई है, इल्हाम होकर लिखा गया, तभी आपके ट्रेडिशंस, ओरल ट्रेडिशंस और हर चीज यहोवेस और जो ट्रेडिशन और एलोहिम का ट्रेडिशन, ये सारा जो ट्रेडिशन मिक्स हो गया वह इसलिए हो गया क्योंकि ये सब ओरल ट्रेडिशन है। आपका तो फलसफा ही नहीं है ये, यह कुरान का फलसफा है, जो बोला वो कहा। तभी फास्टेस्ट रिलीजन, जो ग्रोइंग रिलीजन ऑन अर्थ है, वो इस टाइम इस्लाम है। और क्रिश्चियनिटी से तो लोग बिल्कुल भाग रहे हैं, बिल्कुल। क्रिश्चियनिटी सिर्फ इस टाइम हाईएस्ट सेंसर फॉर्म में, बस सेंसर फॉर्म भरे हुए हैं, असल में अकायद में कोई नहीं है, प्रैक्टिस में कुछ नहीं है, वो एथियस्ट हैं, एग्नोस्टिक्स हैं। लेकिन इस्लाम याद रखिएगा सेंसस फॉर्म में भी ज्यादा है और प्रैक्टिसिंग में भी ज्यादा है। तभी जो था उसने बोला था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, रॉयल अल्बर्ट हॉर्ड, लंदन 1800 मिड, उसने कहा था रिलीजन विच इज गोइंग टू कॉन्कर इंग्लैंड। उसने कहा इंग्लैंड पहले, फिर उसने कहा ना ना ने यूरोप विद इन 100 ईयर्स विल बी इस्लाम, इस्लाम की सुप्रीमेसी सब पर आ जाएगी। मैं अब आखिर बात कर लूं जो कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हु अल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियज़हिरहु अला दीन कुल्लिही वलव करियल काफिरून वलव करियल मुशरिकून व कफा बिल्लाही शहीदा। ये मैंने एक आयत नहीं पढ़ी, ये मैंने दो तीन आयत को मिक्स के बात का मतलब निकाला है। अल्लाह ये सूरत सफ की आयत है, अगर आप सफ चैप्टर 60 जो है वन है उसको पूरा पढ़ लें, ये सूरत पूरी पढ़ने वाली है, बहुत ज़बरदस्त बात है इसमें अल्लाह ने फरमाई है। ये जो यहूदियों का जो मसला है ना, युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल मुशरिकून हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही वलव करिहल काफिरून मुशरिकून काफिरून। अल्लाह फरमाते हैं तुम याद रखो कितनी भी तुम्हें कराहत आए इस्लाम से, इस्लाम की सुप्रीमेसी होके रहेगी, होके रहेगी, होके रहेगी। ये जो नबी पाक ने फरमाया था ना खिलाफतुन अला मिनहाजिन नबुवा, ये आकर रहेगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।